जेट प्लांट पे ज़रूरी काम करना बहुत सही रहता है। देखो ये मैंने इसमें खाद लगाया था, प्याज का लिक्विड फर्टिलाइज़र, और इसके मैंने अभी 15-20 दिन पहले गुड़ाई भी कर दी थी। और अब देखें इसमें नई नई ग्रोथ शुरू हो गई है। बहुत हार्डी प्लांट है, अगर आपके पास नहीं है तो आप ज़रूर अपने गार्डन में इसको ऐड कर सकते हैं। कटिंग से आसानी से लग जाता है और नर्सरी से लेके आएंगे तो 50 से 60 रुपए में आपको आसानी से मिल जाएगा छोटा सा प्लांट। ये मैंने कटिंग से ही लगा रखे हैं। ये देखें, ये देखो बहुत सुंदर पौधा लगता है, देखने में बहुत अच्छा है, बहुत हार्डी है, गर्मी में भी आसानी से चल जाता है। इसको आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें।